दोस्तों, आजकल ना अभी बरसात का मौसम चल रहा है और आज रात को हमारे घर में अचानक ना बिच्छू निकल आया। तो ये बहुत ज़्यादा भयानक दृश्य था। मैं देखकर तो भाई चौंक ही गए। तो बहुत ज़्यादा बड़ा लग रहा था। वैसे कैमरे में ये छोटा दिखाई दे रहा होगा, लेकिन भाई पास जाने के बाद ना बहुत ज़्यादा बड़ा है ये। तो इसको मारेंगे नहीं, हम लोग कहीं दूसरे जगह शिफ्ट करेंगे, क्योंकि रात को जानवरों को मारना ठीक नहीं है। तो इसको शिफ्ट करने के लिए हम कुछ चीज़ें लाएंगे और उसके बाद इसे दूर फेंक करके आएंगे। देख सकते हो भाई, इतना भयानक बड़ा यार। आप सभी लोग भी घर से निकलते समय थोड़ा अलर्ट रहिए और हमेशा अपने पास एक टार्च रख कर के घूमिए, खासकर रात के समय में, क्योंकि कुछ भी निकल सकता है भाई अभी।